इसलिए भाई मैं कह रहा हूँ बार बार सारे अपने कस्टमर को, दोबारा मैं फिर ये कह रहा हूँ, वीडियो बना रहा हूँ भाई, अभी जो मौसम जा रहा है ना वो इंतहाई गंदा है फिलहाल, ताकि दीमक लग रही है बहुत ज़्यादा। अभी ये जुगाड़ है, ये देखें, इसको सारी दीमक लग गई है, ठीक है। और इतनी अच्छी जुगाड़ बनी है, ये कम से कम तकरीबन 25 से 30 हज़ार रुपये की ये जुगाड़ अभी इसकी बननी है, फिर उसके पॉलिश में लहदा खर्चा आना है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ इसको दवाई लगाएं। दवाई ऊपर नहीं लगानी, दवाई लगाने का यही तरीका है। ये देखें, अभी ये सुराख हमने कर दी है इसके अंदर, छोटे छोटे सुराख इसके अंदर, ये देखें। और दवाई सबसे अच्छी यही है, बायोमैक्स है। ये 1 लीटर वाली लेकर आए हैं हम। भी काम, कैसा भी काम, कहीं भी, बड़ा हो छोटा हो, झोपड़पट्टी में हो, महल में हो, पैलेस में हो, मैंने कभी काम की शर्म नहीं की। आदमी अपने आप को ये हमेशा सोचता रहे कि वो क्या लेके आया था और क्या लेके जाएगा। दवाई लगाने का अक्सर मकसद ये है ताकि ऊपर ऊपर दवाई लगाने का कोई फ़ायदा नहीं है, इसके अंदर जाए दवाई, ये देखिए सराह होता नहीं। तो आप भी बेहतर यही है, अपनी अलमारियाँ, किचन जो भी है, दरवाजे, उनको आप एक दफ़ा दवाई ज़रूर लगा लें। अभी मौसम बहुत ख़राब जा रहा है तो दीमक बहुत लग रही है, इतनी कीमती चीज़ें होती हैं जो ख़राब हो रही हैं। थैंक यू।